स्वागत है दोस्तों आपका फिर से नए यूट्यूब वीडियो शॉर्ट्स के अंदर। और आज अपन आ चुके होटल जय महल पैलेस, जो जयपुर का सबसे बड़ा हेरिटेज होटल है और सबसे एक्सपेंसिव भी। तो आज 4 फरवरी 2023 और आज यहाँ पे हो रहा है विंटेज एंड क्लासिक कार एग्जीबिशन। और कल 5 तारीख को इन सभी कारों की रैली भी होने वाली है, जहाँ पे हम होंगे और वो वीडियोस आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगी। इन्हीं सभी कारों को आपको अच्छे से देखना है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब पहले ही कर लिए। सब्सक्राइब बटन जरूर दबा लीजिए और घंटे का बटन जरूर दबा लीजिए।